ना समझो भी लेट उठिया अपनी मोटर चली जाती खेत रात चला के आया मैं तड़की भी जाके आया 2 गेड़े मारे आ मोटर चली जाती है। हुण जाके आपां ने पानी धानी देखना की गल पता नक्का नुक्का बदलिए किल्ला पानी बदल के आइए किते गुआंढियां दे पै जे। सो चलते हुण। खेत जाना पऊगा कार ते क्योंकि मैडम कहती मैं साग लैके आना खेतों। सो साग लैके आऊगी वो तां करके मैं चल गड्डी लै चलदे कित्थे यार बाइक ते धक्के खावांगे। बाट भी थोड़ी दूर दी है 3-4 किलोमीटर हैगा। सो चलो मैं गड्डी लै चलदे ते नाले पानी पूनी बदल आवांगे। 11 बजे लाइट जाऊ 12 बजे। सो चलो मिलते तुहानूं सीधा खेत च आ जाओ गिरा। Yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. लो भी दोस्तों पहुँच गए अपने खेत। हुण आपां भरावा छड्डीए पानी दूजे खेत च। इधर का पानी सारे चढ़ता है। ये अपना हथियार है। हुण आपां दूजे वाहन च पानी छड्डदे आं फिर करांगे गलबात तुहाडे नाल। पहले आपां पानी साम लीए किते नक्के नुक्के तोड़ दे। सो नाले तुहानूं दिखावांगे अपना झोना। झोना तो पक्या पिया यार जमी। ये बई अपना झोना ये झोना है अपना। ये अपना नक्का है। हुण तुहानूं कहता है पहले वाले काम नहीं रहे। पहले वाले काम नहीं रहे। हुण कही दे हत्थ लाए नूं महीने हो गए। बस नहीं पानी खुल जाता है। ठीक है इधरों पानी खोलता बस उधरों बंद कर देंगे। चल बई अपना काम हो गया। इधरों करना अपने पानी बंद किसी कही की लोड़ नहीं। आ देखो लो जी लग गया नक्का। ये नहीं भरावा छोटे मोटे काम। ठीक है लै भी दोस्तों पानी चलाता अपने। ये भी अपना झोना है जो तुम पिछे देख रहे हो। ठीक है ना तो बस कुछ कुछ दिन वड्ढिया जाऊगा। होर तो ज़्यादा मोस्टली कुछ नहीं। सिंगणी लग रही है साग तोड़न। इनू ज़्यादा ही चाह सीगा साग का। साग लियाना साग लियाना साग लियाना। चलो गेड़ा मार लिए बस आले दुआले। फिर आप चलते हैं घर नूं। फिर कई कम ने बरेटा मंडी च
ਉਹ ਕਰਕੇ ਆਉਣੇ ਨੇ ਯਾਰ, ਉਹ ਕਰਕੇ ਨਾ ਫਿਰ ਆ ਦੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਯਾਰ ਦਾ ਕਾਰਨਾਮਾ। ਆ ਦੇਖ ਲਓ, ਆ ਕਾਰਨਾਮਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਈ ਦਾ। ਭਰਤਾ ਕਿੱਲਾ ਤਾਂ ਬਈ ਇਹਦਾ ਝੋਨਾ ਬਸ ਆਪਣਾ ਆਇਆ ਪਿਆ ਸਾਰਾ ਬਈ, ਵੱਢ ਲਾਂਗੇ 4 ਦਿਨਾਂ 'ਚ। ਭਾਈ ਦੋਸਤੋ ਭਈਆ ਕੱਟ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਘਰ ਨੂੰ। ਭਈਆ ਕੱਟਦੀ ਆਪਾਂ। ਵੱਟੋ ਵੱਟ ਹੋ ਗਈ ਮਿੱਤਰਾ, ਇਹਨੂੰ ਇਹਨੇ ਵੱਟੋ ਵੱਟ ਹੁਣ। ਇੱਧਰ ਤਾਂ ਆ ਗਏ, ਚਾਬੀ ਗੱਡੀ 'ਚ ਭੁੱਲਿਆ ਜਾ। ਮੋਟਰ ਬੰਦ ਕਰੀ ਕਿ ਭਈਆ ਬੰਦ ਕਰੀਏ? ਭਈਆ ਹੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨਾ ਆਫ। ਬਸ ਜਦੋਂ ਲਾਈਟ ਚਲੀ ਗਈ ਆਪੇ ਬੰਦ ਹੋ ਜੂ, ਮੋਟਰ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਹੈ ਭਈਏ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ। ਲੈ ਵੀ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਸੀਗਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਵਲੌਗ, ਫੈਮਿਲੀ ਵਲੌਗ ਖੇਤ ਦਾ। ਜੇ ਵੀਡੀਓ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ, ਸ਼ੇਅਰ ਐਂਡ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਪਲੀਜ਼ ਨਵੇਂ, ਉਹ ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਵੇਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹ ਪਲੀਜ਼ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਬਾਈ।